एक दिन एक छोटी सी गली में एक प्यारी बिल्ली और एक प्यारा कुत्ता रहते थे। दोनों दिन भर मिलकर खेलते और एक दूसरे का बहुत ध्यान रखते थे। एक दिन गली के कोने में एक पुराना पिंजरा पड़ा हुआ मिला। कुत्ते ने उत्साहित होकर कहा, आओ देखते हैं इस पिंजरे के अंदर क्या है। बिल्ली थोड़ी डरी हुई थी, लेकिन फिर भी कुत्ते के साथ चल पड़ी। पिंजरे के अंदर एक छोटा तोता था जो उड़ नहीं पा रहा था। बिल्ली और कुत्ते ने मिलकर पिंजरे का ताला खोला और तोते को आजाद किया। तोता बहुत खुशी से उड़ गया और बोला, शुक्रिया मेरे नए दोस्तों। तब से बिल्ली, कुत्ता और तोता हमेशा साथ रहते हैं और एक दूसरे की मदद करते हैं।